अगर आप क्लास 10th में हो तो आपने हाइड्रोजन गैस टेस्ट के बारे में तो सुना होगा, लेकिन कभी देखा नहीं होगा और ना ही पॉप साउंड सुना होगा। आज हम आपको हाइड्रोजन गैस टेस्ट करके दिखाएंगे। ये सबसे पहले हम कैंडल को लेते हैं और इसे जलाते हैं। ये फ्लास्क से गैस रिलीज हो रही है और चेक करते हैं ये गैस हाइड्रोजन गैस है कि नहीं। अगर ये हाइड्रोजन गैस होगी तो अगर मैं कैंडल को, जलती हुई कैंडल को इसके पास लेके जाऊंगा तो ये एक्सप्लोसिवली बर्न होगा पॉप साउंड के साथ। इस साउंड को भी आपको अच्छी तरह से सुनाई दे, ये माइक को पास में लेके जाते हैं। देखिए सुनाई दिया ना आपको, ये था हमारा हाइड्रोजन गैस टेस्ट। क्योंकि ये पॉप साउंड के साथ एक्सप्लोसिवली बर्न हुआ है, इसका मतलब ये जो गैस रिलीज हो रही है ये क्या है, हाइड्रोजन गैस ही है। कैसा लगा आपको आज का हमारा ये एक्सपेरिमेंट?